जय श्री राम मित्रों। डिक्टेशन स्टार्ट। वर्तमान मामले में कॉमा विट्ठल वाद दुकान के साथ भूमि जिस पर वाद दुकान निर्मित है और कुछ उससे सटी हुई भूमि का स्वामी था विराम। उसने भूमि और वाद दुकान को तारीख 20 सितंबर 1997 के रजिस्ट्रीकृत विक्रय विलेख कोष्टक उपाबंध P-6 कोष्टक द्वारा अपीलार्थी को विक्रय किया विराम। प्रत्यर्थी कोष्टक प्रतिवादी कोष्टक कॉमा विट्ठल से अपीलार्थी द्वारा वाद दुकान का क्रय किए जाने के पूर्व इसके कब्जे में था विराम। तारीख 6 जून 1999 को अपीलार्थी ने सिविल न्यायाधीश ज्येष्ठ खंड बेलगाम के न्यायालय में प्रत्यर्थी से वाद दुकान का कब्जा प्राप्त करने का दावा करते हुए प्रत्यर्थी के विरुद्ध 1999 की मूल वाद संख्या 115 फाइल की विराम। वाद अन्य बातों के साथ इन अभिकथनों पर आधारित था कि अपीलार्थी विट्ठल से तारीख 20 सितंबर 1997 की रजिस्ट्रीकृत विक्रय विलेख द्वारा क्रय करने के कारण वाद दुकान का स्वामी है विराम। यह अभिकथित किया गया कि प्रत्यर्थी बिना किसी अधिकार हक और हित के दुकान के कब्जे में है विराम। दूसरे शब्दों में अपीलार्थी के अनुसार प्रत्यर्थी चूँकि आरंभतः वाद दुकान के अवैध कब्जे में था विराम, इसलिए अपीलार्थी वाद दुकान का क्रय करने के पश्चात प्रत्यर्थी से वाद दुकान खाली करने का निवेदन किया किंतु प्रत्यर्थी ने वाद दुकान खाली नहीं किया और इसलिए
अपीलार्थी वाद दुकान पर अपने स्वामित्व के आधार पर प्रत्यर्थी से वाद दुकान का कब्जा वापस लेने का दावा करने का हकदार हो गया है। विराम 2500 रुपये प्रति माह की दर से अंतःकालीन लाभ के अनुतोष का भी दावा किया गया। विराम प्रत्यर्थी ने लिखित कथन फाइल किया। विराम उसने अपीलार्थी के हक से इनकार किया और यह दावा किया कि वह अति प्राचीन समय से और वाद दुकान को अपीलार्थी द्वारा क्रय करने के अत्यधिक पूर्व से वाद दुकान के कब्जे में है। विराम प्रत्यर्थी ने यह भी अभिवाक उद्भूत किया कि अपीलार्थी के हक देश पूर्वाधिकारी और अपीलार्थी के विरुद्ध वाद दुकान पर प्रतिकूल कब्जे के कारण भी उसे सुनिश्चित हक प्राप्त है। विराम विचारण न्यायालय ने विवाद्यक विरचित किए। विराम पक्षकारों ने साक्ष्य प्रस्तुत किया। विराम विचारण न्यायालय ने 2003 की मूल वाद संख्या 115 में तारीख 3 नवंबर 2003 के निर्णय और डिक्री द्वारा अपीलार्थी के वाद को डिक्री कर दिया। विराम विचारण न्यायालय ने यह अभिनिर्धारित किया कि अपीलार्थी वाद दुकान का स्वामी है, यह कि प्रत्यर्थी वाद दुकान पर अपने प्रतिकूल कब्जे को साबित करने में असफल रहा है। विराम यह कि प्रत्यर्थी वाद दुकान के अवैध कब्जे में है और यह कि अपीलार्थी वाद दुकान से प्रत्यर्थी की बेदखली का दावा करने का हकदार है और
वह 3 वर्षों की अवधि के लिए 2,000 रुपये प्रति माह की दर से अंतःकालीन लाभों तथा 5,000 रुपये के खर्चों का दावा करने का हकदार है। विराम। स्टॉप। धन्यवाद।